हाय गाइस, आई एम वाई के। यू आर वाचिंग बर्ड लवर वाई के। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पे। आज हमने लाए हैं हमारे बर्ड्स के लिए एक केज, तो वही हम आपको इस वीडियो में दिखाने वाले हैं। तो देख के हमें कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको ये केज कैसे लगा। तो दोस्तों, यही है वो केज जिसकी हम बात कर रहे थे। तो ये हमने अभी परचेज़ किया है और ये हमने यहाँ के ही लोकल मार्केट से, लोकल शॉप से हमने ये परचेज़ किया है। तो इसकी मैं डिटेल्स आपको बता देता हूँ। इसकी जो लेंथ है वो है 2 फुट के आसपास, और इसकी जो हाइट है वो है करीबन 15 से 16 इंच। और इसकी जो विड्थ है, यानी कि साइड से इसकी जो साइज़ है वो भी करीबन 16 इंच के आसपास है। तो आप देख सकते हो, इसे हम चाइना केज कहते हैं। इससे बेहतर होता है जो हम पर्सनली बना के लेते हैं। जो लोग बनाते हैं वो अच्छी तार में बनता है, लेकिन हमें जल्दी थी इसीलिए हमने ये रेडीमेड ले लिए। तो इसमें आप देख सकते हो एक जगह पे फूड डालने के लिए, और ये जो है ये बिग ओपन होता है जिससे आप ब्रीडिंग बॉक्स या फिर साफ़ सफाई करने के काम आ सकता है। और ये छोटा ये होता है जिससे आप कुछ भी फीड वगैरह या फिर साफ़ करने के काम आ सकता है। ये जो है ये सेकेंड, इसमें आप पानी वगैरह रख सकते हो अपने बर्ड्स के लिए। और इसके साथ में आपको ट्रे भी मिलता है, लेकिन आप इसकी जाली देख सकते हो, ये चाइना केज इसे कहा जाता है। और इसके नीचे आप देख सकते हो ये ट्रे है। ट्रे आप निकाल के अच्छे से धो सकते हो, जब भी आपको ज़्यादा गंदा लगे वैसे आप इसे धो सकते हो। इसकी क्वालिटी लेकिन इतनी अच्छी नहीं है, क्योंकि ये हल्के क्वालिटी के प्लास्टिक से बनाया हुआ है। लेकिन प्राइस के हिसाब से ये बहुत ही अच्छा केज मुझे लगा है। इसमें आपको एक ब्रोच मिलते हैं, यानी कि डंडी जो होती है जिस पे बर्ड्स बैठ सकते हैं। इसके ऊपर हैंगर भी लगा होता है जिससे आप इसे कहीं पे भी लटका सकते हो। तो दोस्तों, ये केज जो है इसे चाइना केज कहते हैं। इसकी प्राइस की अगर हम बात करें तो ये हमें मिला है करीबन 1000 रुपये में। और अगर आप इसे अच्छे से बना के लेते हो दूसरी तार में तो वो आपके लिए अच्छा होगा। लेकिन ये भी आपके लिए बेटर ऑप्शन है, जो कि इसे चाइना केज कहा जाता है। तो 1000 रुपये में ये केज आपको कैसा लगा ये आप कमेंट में ज़रूर बताएं, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।